तो गाइज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Infinix Hot 30i फ़ोन के आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं एक सेटिंग मोनो ऑडियो, यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। ऐसा और कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग बताऊंगा जिसको करने के बाद आपका Infinix Hot 30i का आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद गाइज यदि आप अपन फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको आना अपन फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद सबसे पहले आपको आना अपन फ़ोन के साउंड एंड वाइब्रेशन पर। तो चलिए साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर आने के बाद आपको मीडिया वॉल्यूम को फुल कर लेना है, इससे भी आपका आवाज़ बहुत ही तेज़ हो जाता है। तो अब आपको दूसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग बताता हूँ। ऊपर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा, आपको मोनो ऑडियो लिख के ओके कर देना। उसके बाद यह मोनो ऑडियो सेटिंग आपके फ़ोन में आ जाएगा। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है तो इस सेटिंग को ऑन कर देना। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका साउंड बहुत ही इंक्रीज हो जाएगा। तो इसको करने के बाद आपको तीसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है, आपको माई फ़ोन पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन इनेबल होगा। तो अब आपको बैक आना है, यहाँ पर नीचे सिस्टम पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक कर देना। तो अब आपको नीचे आना, इसमें मैं आपके Infinix Hot 30i फ़ोन के मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग में आपको बताता हूँ। यहाँ पर नीचे आने के बाद आपको एक सेटिंग मिलेगा, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है। तो यदि आपका आवाज़ बहुत ही स्लो हो गया है तो आपको यहाँ पर डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम को ऑन कर लेना। इस सेटिंग को जब आप ऑन कर लेंगे तो आपका साउंड 10 गुना बढ़ जाएगा। आप अपन फ़ोन को जैसे ख़रीदे होंगे उस टाइम जिस तरह से आवाज़ आ रहा होगा उसी तरह से आने लगेगा। तो यही आपके Infinix Hot 30i फ़ोन के 3 इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है। उसके बाद आपका आवाज़ बहुत ही तेज़ हो जाएगा। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।